साजन मेरा दचियार है, साजन मेरा दचियार है। अब बस्ती सदर अस्पताल जखनी के पहले लबना पार है। पनिया महासो के आगे ठेकना पार है। योगी मोदी हमारा सरकार है। मोहली चितई कुसावा हरपुर देवी साण बनकटी महादेवा नरौली थरौली पाकर डाण के सटले हलुआ पार है। पाकर डाण के सटले हलुआ पार है। और बस्ती सदर अस्पताल है कदम बेकार है। योगी मोदी हमारा सरकार है। मोहली छितई कुसावा हरपुर देसण बनकटी महादेवा नरौली थरौली पाकर डाल कर सकला हालुआ पार है। योगी मोदी हमारा सरकार है। बस्ती बड़े बनबर गदवा हरदिया डुमरियागंज भानपुर सोनहा सल्टुआ के पहले देई पार है। मनौरी के दक्षिण सियरा पार है। मनौरी के दक्षिण सियरा पार है। योगी मोदी हमारा सरकार है। बस्ती अस्पताल कदम मरवटिया हथियागढ़ गौरा पड़िया पारा भाभी पुराना मानिस चंद उमरा दसिया रुधौली बासी में रुधौली बासी में दिल बेकरार है। योगी मोदी हमारा सरकार है। अस्पताल है कदम बेकार है। कहिया बलाड़ी कुजहन नगर बहादुरपुर कुसवारा कलवाड़ी राम जानकी रोड पे गाय घाट कुदरहा पौली के आगे दुल्हा पार है। पौली के आगे दुल्हा पार है। योगी मोदी हमारा सरकार है। सदर अस्पताल है कदम बेकार है। कोटावा तिलकापुर कप्तान महाराजगंज हरैया सावली विक्रमजोत में उनका इंतजार है। मोदी योगी हमारा सरकार है। हाँ बस्ती सदर अस्पताल कदम बेकार है। बस्ती सदर अस्पताल दक्षिण दरवाजा मंगल बाजार करुआ बाबा पांडे बाजार बरदहिया हड़िया कोड़रा बागडी सिहारी बागनगर के आगे समरियावा बाजार है। बस्ती सदर अस्पताल कदम बेकार
बड्डण कुरियारे कड़सरी के पीछे पड़िया पार है। रामू चौहान के कड़सरी में घरवा दुआर है। रामू चौहान का कड़सरी में घरवा दुआर है। खलीलाबाद बघौली बनकटिया के पहले छाछा पार है। मगहर के आगे सिंह पार है। मगहर के आगे सिंह पार है। मगहर के आगे सिंह पार है। खलीलाबाद नारंगिया के पीछे पायल पार है। खलीलाबाद मंझरिया बयारे में हमरे दादा का ससुराल है। सनाथ मैन सिरबी संतापुर भगता नाथ नगर मक्का मखलिसपुर दनघटा मरिया खालेपुरवा बिरहर घाट पे होने वाला उनका दीदार है। मोदी योगी हमारा सरकार है।